एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल YouTube हिंदी में और मैं हूं प्रवीण। नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस प्रकार से हम अपने नाम की रिंगटोन आसानी से बना सकते हैं। देखिए, कई बार होता क्या है कि हमारे घर में एक ही कंपनी के अगर 2-3 मोबाइल होते हैं तो डिफ़ॉल्ट रिंगटोन उन पर एक ही सेट रहती है। तो जैसे ही किसी का फ़ोन बजता है तो हमें पता नहीं चलता कि एक्चुअली किसका फ़ोन आ रहा है, हमें जाकर देखना पड़ता है, तब जाकर हमें पता चलता है कि किसका फ़ोन आ रहा है। तो इस वजह से मैं आज आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ ताकि आप अपने फ़ोन पे अपनी रिंगटोन सेट कर सको और जब भी आपके पास कोई कॉल आएगी तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ, मेरे फ़ोन पे रिंगटोन आ रही है, क्योंकि वो आपके नाम की रिंगटोन होगी। तो चलिए मैं सिखाता हूँ कि किस प्रकार से हम अपने नाम की रिंगटोन बनाएंगे और डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले हमें जाना है अपने मोबाइल के ब्राउज़र पे। तो चलिए मैं चलता हूँ यूसी ब्राउज़र में और यहाँ पे हमें सर्च करना है fdmr.mobi। ये देखिए, ये साइट का नाम है fdr.mobi। मैंने ऑलरेडी सर्च की हुई है, तो ये जो फर्स्ट साइट आ रही है आपको इसी पे क्लिक करना है। अब देखिए, ये साइट यहाँ पे खुल चुकी है, fdmr नेम रिंगटोन्स। अब देखिए, आपको नीचे जाना है। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे आ चुका है सर्च का निशान। अब आपको यहाँ सर्च के ऊपर क्लिक करके उसका नाम डालना है जिसके नाम से आपको अपनी रिंगटोन चाहिए। तो मेरा नाम प्रवीण है, तो मैं यहाँ पे मेरे नाम की रिंगटोन सर्च करके आपको दिखाता हूँ। अब देखिए, यहाँ पे मेरे नाम की रिंगटोन आ चुकी है। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब देखिए, ये इस प्रकार से FDMR खुल चुका है। अब हम यहाँ पे नीचे जाएंगे और यहाँ पे देखिए, ये जो ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड का, इस पर क्लिक करेंगे। अब ये देखिए, अगर आप इसे सुनना चाहते हैं तो आप पहले ऑनलाइन कर सकते हैं, और अगर आप इसे अपने मोबाइल में डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए डाउनलोड। अब देखिए, ये डाउनलोड पे क्लिक किया मैंने। अब ये होगी डाउनलोड। ये देखिए, अब यहाँ पे ये दिखाएगा, ये डाउनलोड हो रही है। देखिए, अब ये डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं इसे आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। Parveen, please pick up the phone. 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 तो देखिए, यहाँ पे आपने मेरे नाम की रिंगटोन सुनी है। तो ये बहुत अच्छी साइट है दोस्तों। आप भी यहाँ पर किसी का भी नाम डाल के सर्च कर सकते हैं। चलिए मैं आपको किसी और का नाम सर्च करके दिखाता हूँ। मैं सर्च करता हूँ यहाँ पे संदीप नाम। ये देखिए, संदीप नाम भी आ चुका है। देखिए, इस पर जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे आप, ये संदीप नाम की सभी रिंगटोन्स आ जाएंगी। ये देखिए, संदीप नाम की आ चुकी हैं। तो मैं आपको एक और नाम सर्च करके दिखाता हूँ। चलिए मैं सर्च करता हूँ। देखिए, राकेश नाम की भी यहाँ पे रिंगटोन आ चुकी है। इस तरह से आप कोई भी नाम सर्च कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी साइट है दोस्तों। आप भी यहाँ पर किसी का भी नाम डालकर सर्च कर सकते हैं। उसी के नाम की रिंगटोन यहाँ पे ऑलरेडी बनी बनाई आपको मिल जाएगी। बस आपको वो डाउनलोड करनी है और अपने मोबाइल में सेट करनी है। जब भी कभी आपके मोबाइल पे फ़ोन आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपके मोबाइल पे ही ये कॉल आई हुई है। दरअसल इस साइट पे होता क्या है कि यहाँ पर सभी नाम्स की A to Z रिंगटोन बनाई हुई है, और आपको बस अपने नाम की रिंगटोन सर्च करनी होती है और उसको डाउनलोड करना होता है। बस इतना काम करना होता है और आप आसानी से अपने नाम की रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। तो मुझे आशा है दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। आप मेरी ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। जल्दी ही मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।